हेलो स्टूडेंट, आज मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेके आई हूँ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप मेरे वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिए और नीचे मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिए और नीचे बने हुए बेल आइकन को प्रेस भी करना ना भूलें। तो आज स्टार्ट करते हैं साउंड ऑफ ओजी। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिखा हुआ है एफ। एफ, यहाँ पे नीचे बीच में प्लस है, प्लस को हमने लगाएंगे, डायरेक्ट लिखेंगे ओजी। क्या बन गया? एफ ओ जी, फॉग। एल ओ जी, लॉग। डी ओ जी, डॉग। जे ओ जी, जॉग। बी एल ओ जी, ब्लॉग। बी ओ जी, बॉग। सी ओ जी, कॉग। एच ओ जी, हॉग। एस एम ओ जी, स्मॉग। सी एल ओ जी, क्लॉक। एक बारी बच्चे और लिखेंगे रिवीजन करने के लिए लाइनों में। एफ ओ जी, फॉग। एल ओ जी, लॉग। डी ओ जी, डॉग। जे ओ जी, जॉग। बी एल ओ जी, ब्लॉग। बी ओ जी, बॉग। सी ओ जी, कॉग। एच ओ जी, हॉग। एस एम ओ जी, स्मॉग। सी एल ओ जी, क्लॉक। ठीक है बच्चे, इस तरीके से आपने साउंड ऑफ ओजी लर्न करना है। और फिर से मैं एक बारी बोल रही हूँ, मेरे वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। ठीक है बच्चे, नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए और अच्छे से कुछ लेके आऊंगी वर्ड्स। तब तक के लिए थैंक यू।